एक और अल्पाइन बेयर की प्रोडक्ट आई है मेरे पास। बर्ड नेस्ट एयर 2022 है। बैग है, देख सकते हैं। ये बैग है और ये जैसा अमेजिंग है अल्पाइन बेयर का। इसमें यहाँ पे फ्रूट्स और वेट फ्रूट्स और फ्रूट वेजिटेबल रखेंगे। और यहाँ पे दो कंपार्टमेंट्स हैं। लैपटॉप के लिए बैग है वो है। और ये जगह अच्छी खासी दी हुई है। अंदर वो पाउचेज हैं और वाटर बॉटल के लिए वो है। और रेन कवर भी है। जस्ट अमेजिंग। सो हेड डाउन टू alpinebear.pk वेबसाइट और अवेल आप कर सकते हो वहाँ पे जाके।